बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम जबीन के किचन में वेलकम। आज हम बनाने जा रहे हैं हड्डी गुडियाँ, जो कि जोड़ों के दर्द के लिए, हड्डियों टांगों में जो दर्द होता है ख़वातीन के, उसके लिए बहुत ही बेस्ट है। और इसमें जाएंगे 7 से 8 अदद कड़ी पत्ता और 1 पोती लहसुन की जाएगी। लौंगे जाएंगी 8 से 9 अदद। साबित काली मिर्चें जाएंगी 15 से 10 अदद। और ये पिसी हुई दालचीनी है, ये हाफ़ टेबल स्पून जाएगी। और हमारी हल्दी जाएगी 1 टेबल स्पून। और ये 1 kg हड्डी गुड्डी है। और हड्डी गुड्डी बहुत ही लजीज बनती और है। ये इस पानी तरीके है से हाफ जग। और व्यूअर्स, आपको ये देखना होगा पानी जो है ना, हमने हाफ जग ऐड करना है और इसमें मसाला ऐड करके बंद कर देंगे 45 मिनट्स के लिए। अब हम दूसरा पैन लेंगे, उसमें 3 अदद हमारे पास जो दरमियाने साइज़ की प्याज है वो हम लेंगे और इसे हम अच्छी तरह भून लेंगे। और ये जब जैसे ही हमारे पास ब्राउन हो जाएगी, हम इसे पीस लेंगे तो इसी दही डाल के। और इसी दही में हमने लहसुन भी डाल दिया है पिसा हुआ, 3 धनिया और लाल मिर्चें 1 टेबल स्पून, हल्दी और गरम मसाला हाफ़ टेबल स्पून, नमक हस्बे ज़ायका, ये सब हम मसाले ऐड कर देंगे इसमें। जो हमारा मसाला भुन रहा है, जो हमने लाल प्याज की थी उसी में हमने ऐड करके मसाला अच्छी तरह भून लेना है। अब ये देखिए मसाले का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया, हमारा भुन गया। तो इसी टाइम हमने 1 गिलास पानी ऐड कर दिया है। और अब जब मसाला हमारा भुन जाएगा तो हमने ये चेक करना है कि हमारी जो यखनी है वो हो गई है। अब हम हड्डियाँ जो है मसाले में ऐड करने लगे हैं। पहले मसाले में हड्डियों को भूनने के बाद हमने इसकी यखनी का जो पानी है वो ऐड करना है। और इसको हमने 45 मिनट के लिए फिर पकाया है। और उसके बाद हमने केवड़ा इसमें शामिल किया है। और केवड़े के बाद फिर हमने ढकना है और हमने इसको चेक करना है कि हमारा जो सालन और यखनी एक जान हो गया। और ये तैयार है। अल्लाह हाफ़िज़।